कुलदीप जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। बहुत प्यार से बनाया शायरी को। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। कुलदीप जी, तुम सिर्फ मेरे फ़ोन का ही पासवर्ड नहीं हो, कि तुम सिर्फ मेरे फ़ोन का पासवर्ड ही नहीं हो, मेरे चेहरे की स्माइल का भी पासवर्ड हो, मेरे चेहरे की स्माइल का भी पासवर्ड हो। आई लव यू कुलदीप जी। बहुत प्यार करते हैं जी हम आपसे, और आपको ही खुश देखकर हम खुश रहते हैं।